morning, dear children. Today I am here with you in virtual class 2. First of all, we revise the chapter chemical reaction and equation of virtual class 1. Here we divided reaction and equation in two parts, chemical equation and types of reaction. And we divided chemical equation also in two parts, writing a chemical equation and balancing chemical equation. Types of chemical reaction are 5: combination, decomposition, displacement, double displacement, oxidation and reduction. And one more point which we have to study in this is oxidation reaction in everyday life. Yesterday we studied about physical change. What is it? A change in which the form of matter is altered, but one substance is not transformed into another. The example also we have taken that the state of water is changing, that liquid to solid, solid to gas to liquid, or gas to solid. This we have studied. And chemical change also we studied, a change of material into other new material with different properties, and one or new substance are formed. Usko humne kya bola tha? Chemical change. And we can observe chemical change around us also. Here I have given some example also: burning of wood, baking of cake, formation of curd from milk. How can you observe this point also? I added change in state through change in color, through evaluation of gas, and through change in temperature. We studied that what is chemical equation. The symbolic representation of chemical equation is called chemical equation. Chemical reaction ka symbolic presentation ko hum kya bolte hain? Chemical equation. Aur symbolic jo chemical equation hai usko humne do part mein divide kiya tha ki hume kya milte hain. Ek to reactant hota hai, dusra hamara kya hota hai? Product. Reactant kya hota hai? The substance which undergo chemical change, jisme chemical change ho raha ho. Aur product kya hota hai? Jo chemical change ke baad hume milta hai, wo kya hota hai? New substance, product hota hai. Ab types of equation hoti hai, do type ki: word equation aur formula equation. Word equation matlab we'll simply write the name of the elements and compounds. Aur formula equation, we convert them in their symbolic form. Hum unke in symbolic form mein unko convert kar dete hain. Theek hai? So, aur humne fir next topic bhi padha tha ki balanced chemical equation. Iska matlab pad liya tha ki kya hota hai balanced chemical equation. So, today I start a new topic, steps of balancing equation, jiska humne pehle point kya padha tha ki total mass of reactant is always equal to the mass of product. Ye hum kal pad chuke hain na ki total mass of reactant is always equals to the total mass of products. Theek hai? So it means the number of atoms of each element remain same before and after the reaction. Suppose some reaction is going on, so before the reaction and after the reaction, atoms number will be same. Okay, so here I am going to share some steps. First step is to balance chemical equation. First, draw boxes around each formula. क्या करना है? Firstly, अगर suppose हमारे पास ये कोई reaction दी गई है और इसमें Fe लिखा है, H2O लिखा है, Fe3O4 लिखा है और H2 लिखा है, तो सबसे पहले इन सारे formulas के बगल में क्या करना है? पूरे around में square बना लेना है. And next point, what we have to do not change anything inside the boxes. अब ये हमने ऐसा क्यों लिखा है? ताकि हमें पता रहे कि main identity इनकी क्या थी और इसमें हमने बाद में change क्या दिया, तो इनका difference हो सके. इसलिए हमें क्या करना है? पहले हमें इसको box में बंद करना है और इसके अंदर हमें कोई भी change नहीं करना है. कब? While balancing the equation. This is first step. Clear हो गया first step? पहला स्टेप क्या है? सबसे पहले हमने एक इक्वेशन लिखी और इक्वेशन के अंदर इन्वॉल्व सारे फॉर्मूला को हमने किस में बंद कर दिया? बॉक्सेस में बंद कर दिया. और बैलेंस करते हुए इक्वेशन को अगर कोई चेंज आता है तो हमें बॉक्स के अंदर नहीं लिखना है. कहाँ लिखना है? बाहर लिखना है. नाउ सेकेंड स्टेप, लिस्ट द नंबर ऑफ एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट प्रेजेंट इन द इक्वेशन. अब हमने इक्वेशन लिख ली, उसके अंदर हमने बॉक्स बना लिए. अब हमने इसको देखो तीन
रो बनाए हैं मैंने, ठीक है, तीन कॉलम बना दिए और ये तीन रो बना दिए। तीन कॉलम क्या बनाए हैं, पहला तो हमने ले लिया एलिमेंट, मतलब इस रिएक्शन के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं, द एलिमेंट्स विच आर पार्टिसिपेटिंग इन दिस केमिकल रिएक्शन, वी राइट द सिंबल एंड द एलिमेंट्स ओनली। अब हमने क्या लिया, नेक्स्ट कॉलम रिएक्टेंट, मीन्स नंबर ऑफ रिएक्टेंट वी कैन से, लेफ्ट हैंड साइड। अब ये क्या है, हमारा रिएक्टेंट है और ये हमारा क्या है, प्रोडक्ट है। तो जितने रिएक्टेंट एलिमेंट होंगे उनके नंबर हमें यहाँ लिखने हैं, अब जो प्रोडक्ट में जो नंबर है वो हमें यहाँ लिखने हैं। अंडरस्टूड, मींस ये दीज आर गोइंग केमिकल चेंज एंड दिस इज दी प्रोडक्ट। अब एफी हमें रिएक्टेंट में भी मिल रहा है, तो नंबर ऑफ रिएक्टेंट में एफी के कितने नंबर है, ओनली वन, तो वॉट वी कैन राइट, वन। अब इसी तरीके से हाइड्रोजन, हम पहले रिएक्टेंट की बात करते हैं, अब हाइड्रोजन हमें कितने में दिख रहे हैं, टू, सो वी कैन राइट टू, ठीक है। अब नेक्स्ट ऑक्सीजन कितने दिख रहा है, वन। अब इसका हमें पता कैसे चलता है कि कौन एलिमेंट कितना है, सपोज यहाँ एफ ई लिखा है, अब ना यहाँ कोई नंबर है ना फ्रंट में कोई नंबर है, तो जब कोई नंबर नहीं हो तो उसको हम हमेशा वन मानते हैं। अंडरस्टूड, अब यहाँ हमने हाइड्रोजन की बात करी, तो हाइड्रोजन में H के नीचे जब 2 लिखा हो तो इसको हम बोलते हैं कि ये हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल हैं, अगर आगे लिखा हो तो हम बोलते हैं ये हाइड्रोजन के ये दोनों मॉलिक्यूल इनटू हो जाते हैं, तो हम बोलते हैं चार मॉलिक्यूल है, लेकिन यहाँ पर अभी कुछ नहीं है, तो यहाँ पर ये कितने मॉलिक्यूल हैं, सिर्फ और सिर्फ 2। अब ऑक्सीजन के यहाँ पर भी कुछ नहीं है और सामने भी कुछ नहीं है, तो ये कितना है, 1। अब हम बात करते हैं प्रोडक्ट की, अब एफ ई हमें प्रोडक्ट में भी दिख रहा है, तो एफ ई में प्रोडक्ट में कितने नंबर है, एफ ई में है 3, कितने नंबर है, 3, और हाइड्रोजन के कितने हैं, 2, और ऑक्सीजन के कितने हैं, 4। तो फर्स्ट स्टेप ये था, हमें पहले एक इक्वेशन लिख के उसको बॉक्स में बंद करना है और उसके अंदर कोई चेंज नहीं करना है, किसमें, बॉक्स में। और सेकेंड स्टेप था कि हमें लिस्ट करना है कि एलिमेंट्स कौन कौन पार्टिसिपेट कर रहे हैं और वो एलिमेंट का नंबर ऑफ एलिमेंट रिएक्टेंट में कितने हैं और नंबर ऑफ एलिमेंट प्रोडक्ट में कितने हैं। क्लियर हो गया। नेक्स्ट थर्ड स्टेप है कि वी ऑफन स्टार्ट बैलेंसिंग, मतलब अब हमारी बैलेंसिंग स्टार्ट हो चुकी है, तो वी ऑफन स्टार्ट बैलेंसिंग विद द कंपाउंड दैट कंटेन्स मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स। हम रिएक्शंस हमेशा वहाँ से बैलेंस करने की कोशिश करते हैं, स्टार्ट करने की, जहाँ पर मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स इन्वॉल्व हों किसी एलिमेंट के, किसके एलिमेंट के मैक्सिमम नंबर जिसके होंगे हम उससे स्टार्ट करेंगे। तो इसके अंदर भी मैंने एक दो पॉइंट लिख दिए हैं ताकि तुम्हें क्लियर हो जाए कि दैट सिलेक्ट द कंपाउंड विच इज हैविंग मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स। अब ये रिएक्शन है, इसमें से हम सबसे पहले वो एटम कंपाउंड सिलेक्ट करेंगे जिसमें सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एटम्स हों, फिर नाउ सिलेक्ट एलिमेंट विच इज हैविंग मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम। अब इसमें तुम्हें Fe दिख रहा है, H2O दिख रहा है, Fe3O4 और H2 दिख रहा है, इनमें से सबसे ज़्यादा एटम्स किसके अंदर हैं, इसके अंदर हैं, और इसके अंदर होने के बाद मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट किसके अंदर है, ऑक्सीजन के अंदर, ठीक है। देखो यहाँ पर एग्जांपल मैंने दे रखा है, Fe H2O Fe3O4 प्लस H2, तो हमें दिख रहा है कि सबसे पहले एलिमेंट कौन सा है, ये वाला, यानी कि Fe3O4, पहले हम इसको बैलेंस करेंगे। अब Fe3O4 में सबसे ज़्यादा कौन सा है, ऑक्सीजन, तो अब हमें क्या करना है, पहले हमें बैलेंस बैलेंस दी ऑक्सीजन, अब हमें पहले ऑक्सीजन बैलेंस करना है, कैसे, यहाँ तुम्हें दिख रहा है ऑक्सीजन के चार मॉलिक्यूल हैं, यू कैन सी 4 मॉलिक्यूल्स आर देयर ऑफ ऑक्सीजन, बट हेयर हाउ मैनी मॉलिक्यूल्स, ओनली 1। इसको क्रॉस चेक करना है तो इस टेबल का भी यूज कर सकते हो, तुमने ये टेबल बनाई है ना, जिसमें देखो ऑटोमेटिकली लिखा है कि रिएक्टेंट में नंबर ऑफ ऑक्सीजन 1 है और प्रोडक्ट में 4, तो सबसे ज्यादा किसके हैं, ऑक्सीजन के हैं, तो हमें सबसे पहले बैलेंस किसको करना पड़ेगा, ऑक्सीजन को। अब हमें इधर से ये भी पता चल रहा है कि हमें बैलेंस कहाँ पर करना होगा, अगर हमें इनटू करना है या नंबर ऑफ इंक्रीज करना है तो किस साइड
साइड इंक्रीज करना है, जहाँ कम है वहाँ इंक्रीज करना है. मीन्स यहाँ 4 है तो हमें इसको 4 बनाना है. किसको? रिएक्टेंट को. और रिएक्टेंट कहाँ है हमारा? यहाँ है. ठीक है, ये है हमारा रिएक्टेंट. तो इस वाले H2O को हमें क्या बनाना है? 4 मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन बनाना है. तो हम कैसे करेंगे? अगर हम इसको H2O2 लिखते हैं तो ये चेंज हो जाएगा. ये वाटर नहीं, हाइड्रोजन ऑक्साइड नहीं बचेगा, ये क्या बन जाएगा? हाइड्रोजन पर ऑक्साइड बन जाएगा. तो हम ये चेंज कर ही नहीं सकते क्योंकि इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो रही है, न्यू सब्सटेंस बन रहा है. तो हमें क्या करना है? चेंज इसी के अंदर करना है. तो इसका एक प्रोसीजर होता है कि अगर कोई मॉलिक्यूल जिसके अंदर यहाँ पर कोई नंबर नहीं हो, उसको हम क्या एज्यूम करते हैं? 1 एज्यूम करते हैं. और अगर हमें उसका नंबर इंक्रीज करना हो तो वी ऑलवेज पुट इन दी फ्रंट. हम उसका नंबर जितने हमें इंक्रीज करने हैं वो हम सामने रखते हैं. ठीक है, तो हमारे पास H2O है तो हम यहाँ नंबर नहीं बढ़ा सकते, यहाँ ऑलरेडी 1 है, इसको हम चेंज नहीं कर सकते. और हमें ऑक्सीजन को कितना बनाना है? 4. तो हम क्या करेंगे? सामने 4 लिख देंगे. नाउ ऑक्सीजन इज बैलेंस, इट मीन्स हम यहाँ पर 4 लिख देंगे. फर्स्ट स्टेप ने हमें पढ़ा था ना कि हमें बॉक्स के अंदर कोई चेंज नहीं करना है, तो मैंने बॉक्स के बाहर 4 लिखा है ताकि हमें पता चल जाए कि हमने चेंज किस में किया. हमने 4 कर दिया. नाउ ऑक्सीजन हैविंग 4 मॉलिक्यूल, तो हमारा क्या स्टेप, कौन सा एलिमेंट बैलेंस हो गया? ऑक्सीजन. अब हमारी बात आती है नेक्स्ट स्टेप. अभी हमारी रिएक्शन बैलेंस हो गई क्या? नहीं. देखो Fe के 1 मॉलिक्यूल है, इसमें 3 मॉलिक्यूल हैं. हाइड्रोजन के अब कितने हो गए? ये 2 × 4 करेंगे तो कितना हो जाएगा? 8. इन दोनों का इंटू होता है हमेशा, इन दोनों का इंटू होता है, तो ये 8 मॉलिक्यूल. जबकि यहाँ पर कितने हैं हाइड्रोजन के? 2 ही मॉलिक्यूल है. तो अब हमें क्या है? इनको बैलेंस करना है. तो अब हम कैसे करेंगे? यू कैन सी सेकेंड हमने ले लिया हाइड्रोजन. हाइड्रोजन के अब यहाँ पर तो हमें दिख रहे हैं रिएक्टेंट 2 हो गए, बट हमने यहाँ ऑक्सीजन क्या कर दिया? बढ़ा दिया ना, तो यहाँ पर हाइड्रोजन कम हो गए. अब हम क्या करेंगे? इस रिएक्शन को फिर से लिखेंगे. ठीक है, और उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि हम इस हाइड्रोजन को बैलेंस करें. अब इस हाइड्रोजन को बैलेंस कैसे करना है हमें? ये है 4 H2O और हमें बैलेंस करना है इधर वाला H2. तो 2 × 4 = कितना होता है? 8. ठीक है, तो 2 × 4 = 8 होता है. यहाँ 2 मॉलिक्यूल ऑलरेडी है, अगर हम यहाँ 4 लगा दें, 4 ऐड कर दें, तो ये भी क्या हो जाएगा? 2 × 4 = 8. इट मीन्स हमें यहाँ पर क्या लगाना है? 4 लगाना है. ठीक है, तो नाउ हाइड्रोजन इज ऑल्सो बैलेंस्ड. अब बात आती है हमारी नेक्स्ट एलिमेंट, जो हमारा लास्ट बचा है वो है हमारा आयरन. चलो अब हमने बैलेंस करे हुए नंबर लिख दूं पहले कि हमने क्या क्या बैलेंस किया. इधर भी हमने 4 ऐड किया, इधर भी 4 ऐड किया. अब H2 बैलेंस हो गया, ऑक्सीजन बैलेंस हो गया, बचा क्या? ओनली एंड ओनली आयरन. तो अब यहां आयरन 1 है और यहाँ आयरन 3 है, तो क्या करना चाहिए? जस्ट सिंपली हम इसके सामने 3 लिख देंगे, क्योंकि यहाँ तो ऑलरेडी 1 है, तो 1 × 3 = क्या होगा? 3. और यहाँ पे भी 1 मान लो, तो 1 × 3 = क्या हो गया? 3. तो नाउ दिस इज बैलेंस्ड. तो हमारी नई इक्वेशन जो होगी वो क्या होगी? ये. तो फाइनली हमारी इक्वेशन जो बनेगी वो ये बनेगी, 3Fe + 4H2O = Fe3O4 + 4H2. ये हमारी बैलेंस इक्वेशन होगी. इसको चेक भी कर लो, 3Fe तो 3Fe, 8H तो 8H, 4 ऑक्सीजन तो 4 ऑक्सीजन. नाउ दिस इज बैलेंस्ड. नाउ दिस इज, यू कैन नोट डाउन दिस रिएक्शन एज ए होमवर्क, और इसको मैं नेक्स्ट क्लास में सॉल्व करवाऊंगी.